एवरीवन, आई एम वैशाली। आज का हमारा टॉपिक है प्रोनाउंसिएशन। जब भी हम इंग्लिश वर्ड्स बोलते हैं तो हमें उसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन जरूर पता होना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि इंग्लिश में 26 लेटर्स होते हैं, उनमें से 5 वॉवेल लेटर्स ए, ई, आई, ओ, यू, ये कभी कभी हम अलग साउंड्स के साथ प्रोनाउंस करते हैं। जैसे कि मैंने लेटर ए, लेटर ई और लेटर आई के प्रोनाउंसिएशंस अलग अलग वे से हम उसे अलग वर्ड्स में कैसे प्रोनाउंस करते हैं ये बताया है। अगर आपने मेरे वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो जरूर देखिए। 21 कॉन्सोनेंट्स होते हैं एंड 5 वॉवेल लेटर्स होते हैं। तो आज हम वॉवेल लेटर्स ओ और यू को हम किन साउंड्स के साथ प्रोनाउंस करते हैं। फर्स्ट एग्जांपल, गो होम एंड ब्रिंग योर बॉटल। यहाँ पे हम लेटर ओ को ओ ऐसे बोल रहे हैं। होम, फोन, सो, नो, मैंगो, हो, हीरो, इन सारे वर्ड्स में हम लेटर ओ का उच्चार ओ ऐसे ही कर रहे हैं। लेटर ओ को हम कभी अ ऐसे प्रोनाउंस करते हैं। स्टॉप डूइंग रॉन्ग थिंग्स, गलत चीजें करना बंद कर दो। रॉक, प्लॉट, बॉक्स, पॉट, नॉट, सॉरी, बॉर्डर, सॉन्ग, ऑन, रॉन्ग और स्टॉप, इन सारे वर्ड्स में हम लेटर ओ का उच्चार अ ऐसे कर रहे हैं। अब देखते हैं कि लेटर ओ को हम अ कब प्रोनाउंस करते हैं। कम एंड रीड द लेसन। फ्रंट, पीरियड, यूनियन, वर्ड, वर्स्ट, ट्यूटर, सम, डन, इन सारे वर्ड्स में हम लेटर ओ का उच्चार अ ऐसे कर रहे हैं। लेटर ओ का हम कभी उ ऐसे प्रोनाउंस करते हैं। लेट्स मूव ऑन, चलिए आगे बढ़ते हैं। अप्रूव, डिसअप्रूव, मूव, प्रूव, डू, टू, इन सारे वर्ड्स में हम लेटर ओ का उच्चार उ ऐसे कर रहे हैं। लेटर यू के उच्चार देखते हैं। लेटर यू को बोलते वक्त हम कभी अ, कभी उ, कभी यू, कभी यू अ, कभी उ और कभी उ अ ऐसे प्रोनाउंस करते हैं। फर्स्ट एग्जांपल, टेक अम्ब्रेला, इट इज गोइंग टू रेन हेवीली। छाता ले लो, बहुत तेज बारिश होने वाली है। यहाँ पे अम्ब्रेला वर्ड में हम यू का उच्चार अ ऐसे कर रहे हैं। यू फॉर अम्ब्रेला। सेम फोनिक साउंड में यू का उच्चार हमें अ ही सिखाया जाता है। तो काफी सारे वर्ड्स है जहां पे हम यू को अ ऐसे प्रोनाउंस करते हैं। ब्रश, कर, बल, सन, अंडर, कप, शट, इन सारे वर्ड्स में हम यू को अ ऐसे बोल रहे हैं। नेक्स्ट, यू को हम कभी उ बोलते हैं। आई विल पुट द बुक्स इन शेल्फ, मैं किताबों को शेल्फ में रखूंगा। बुल, कुशन, पुश, पुल, फुल, इन सारे वर्ड्स में हम यू का उच्चार उ ऐसे कर रहे हैं। नेक्स्ट, हम यू को कभी यू ऐसे बोलते हैं। कॉस्ट्यूम, क्यूब, फ्यूज, म्यूट, ट्यूब, इन सारे वर्ड्स में हम यू का उच्चार यू ऐसे करते हैं। यू को हम कभी यू अ ऐसे बोलते हैं। क्योर, मैन्योर, प्योर, एंड्योर, इन सारे वर्ड्स में हम यू को यू अ ऐसे बोल रहे हैं। नेक्स्ट इज उ, कभी हम यू का उच्चार उ। जुपिटर, जुबिली, रूड, ट्रूथ, सुपर ऐसे करते हैं।
यू को हम कभी ऊ ऐसे प्रोनाउंस करते हैं। श्योर, एलियर, एश्योर, जुरिस्डिक्शन। आर यू श्योर? क्या आपको यकीन है? तो आप सबको यकीन हो जाएगा कि हम प्रोनाउंसिएशन को अगर सुधारना चाहते हैं तो हमें इंग्लिश वीडियोस देखने पड़ेंगे। जितनी बार आप इंग्लिश वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन सुनेंगे उतनी ही आपकी प्रोनाउंसिएशन की प्रैक्टिस, चाहे आप बोलना चाहते हो या रीड करना चाहते हो, आपका कॉन्फिडेंस लेवल प्रोनाउंसिएशन को बार बार सुनने से ही बढ़ेगा। इसीलिए आप सबको मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज वॉच इंग्लिश वीडियोस रेगुलरली एंड like and subscribe my channel. Bye bye and take care.